हाथ जोड़ वंदनी करूं ओ जी में चरण नमावूं शीस। मैं बालक अज्ञान हूँ चार भुजा जी ज्ञान करो बख्शीस। मंडप्या वाले मोहना थारी मुरली नेक बजाय। ए मुरली में मारो मन बस्यो एक आना एक बारी और बजाय। भक्त लोग चार भुजानाथ के दरबार में जावे, मंडप्या नगरी में जावे, बोले ओ मारा चार भुजारा नाथ मारा गढ़बोरियारा नाथ। ए मांगू जो तो सगड़ो दीजो जोड़ा दोनुआ। और देखिए जिनको मांगना है इस भजन में बिल्कुल ताली बजाकर मांगना है, साथ में गाकर मांगना है। और माता बहना से निवेदन है इन्हीं के लिए खास तौर से गा रहा हूं, आपको नाच कर मांगना है। बोले श्री चार भुजानाथ की। क्या बात है मोहित बाबू। मारा चार भुजारा नाथ मारा गढ़बोरियारा नाथ। मांगू छो तो सगड़ो दीजो जोड़ू दोनों हाथ। हेलो, देखिए जो चार भुजानाथ के भजनों पर नाचेगा जीवन में कहीं नाचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ए महाराज चार भुजानाथ ठाकुर जी महाराज जो थारा भजना पे एक हाथ खड़ो करे वहां को काम 3 महीना में पूरा कर दे। और जो थारा भजना में 2 ही हाथ खड़ा करे वहां को काम 1 महीना में पूरा कर दे। और जो माता बहना और जितने भी परिवार वाले अगर नाच कूद के आनंद लेवे उनका काम रातों रात पूरा कर देना। और जिनको मांगना है चार भुजानाथ से एक बार दोनों हाथ ऊपर खड़े करके। और जो बेटा रेला माने भगवान ने देला और जो खड़ा वे मांगेला जाने देला। सभी माता बहने खड़ी हो जाए। बोले चार भुजानाथ की जय हो। ये मारा चार भुजारा नाथ मारा गढ़बोरियारा नाथ। मांगू जो तो सगड़ो दीजो जोड़ा दोनों हाथ। हे मारा चार भुजारा नाथ मारा गढ़बोरियारा नाथ। मांगू जो तो सगड़ो दीजे जोड़ू दोनों हाथ। रे बने मन बंगलो दीजो फूल बगीचो साथ। अरे रे बने मन बंगलो दीजो फूल बगीचो साथ। रे बने मन बंगलो दीजो फूल बगीचो साथ। रे बने मन बंगलो दीजो फूल बगीचो साथ। अरे फूल तोड़ने माला बनावो, फूल तोड़ने माला बनावो।
कोटि दीरा श्याम मांगू जो तो सगलो दीजो जोड़ा दोनों क्या बात है क्या बात है धन का भंडार दीदी मन दीजे मन मोटो धन का भंडार दीजे मन दीजे मन मोटो धन का भंडार दीजे मन दीजे मन मोटो धन का भंडार दीजे मन दीजे मन मोटो मोटो आया गया की करूँ चाकरी आया गया की करूँ चाकरी कदिन पण पीटो तो मारा तन बुझारा नाथ मारा कटबो जारा नाथ मातू तो सगलो दी जो जोड़ा दोनुआ अरे सबरा थारी माया पायो को नी पार वो सबरा थारी माया रो पायो को नी पार वो अरे भेद को नी जानो वो दयालु दीनाना अरे भेद को नी जानो रे दयालु दीनाना अरे सबरा थारी माया पायो को नी पार ए भेद कोनी जान्यो रे दयालु दीनाना ए भेद कोनी जानो रे दयालु दीनाना पूत तो सपूत दीजे बहु दीजे मन शानी पूत तो सपूत दीजे बहु दीजे मन जानी जानी पूत तो सपूत दीजे बहु दीजे मन शानी पूत तो सपूत दीजे बहु दीजे मन जानी जानी काली घोरी कछु न जानू काली घोरी कछु न जानू दीजे तू गुणवाली मारा चार बुझारा नाथ मारा कटबो जारा नाथ मांगू जो तो सगलो दीजो थोड़ा
आता मेहंदी पावा मेहंदी मेहंदी मांग भरा हाथा मेहंदी पावा मेहंदी मेहंदी मांग भराए आता मेहंदी पावा मेहंदी मेहंदी मांग भरा हाथा मेहंदी पावा मेहंदी मेहंदी मांग भराए अरे केसरिया जीरो राज दीजो केसरिया जीरो राज दीजो बेखंडा में वास मारा चार भुजारा नाथ मारा गट को जारा ना। हेलो देखिए ये भजन की अंतिम लाइन एक बार तो सभी माता बहनों के लिए जोरदार ताली बजाइए जिन्होंने नाच कर आनंद लिया है। और बिल्कुल अब भाई साहब आप थोड़ा बंद रहेगा, एक बार दोनों हाथ ऊपर उठाइए। और ये लाइन सबको आती है ना जो भी मैंने गई है, बिल्कुल दोनों हाथ ऊपर साथ में गाएगा। ओ मारा चार भुजारा नाथ मारा। देखो जाके मांगणो में जो गाओ जाने लगे कि अपन खाता में 1 करोड़ रुपया एनी टाइम पड़िया रहे तो बाकी कई प्रॉब्लम है। एक बार दोनों हाथ ऊपर बोले चार भुजा नाथ की मारा चार भुजारा नाथ मारा मांगू जो तो और ने मांगे जाने सगड़ो दीजो नाचा जाने सगड़ो दीजो। क्या बात है, धर्मेश जी ने सगड़ो दीजो वैष्णव परिवार ने सगड़ो दीजो। जोड़ू दोनों हाथ थारे जोड़ू दोनों हाथ सवरा जोड़ू दोनों बोले श्री चार भुजानाथ की सांवरिया सेठ की।